हेलो दोस्तों, आज हम बनाएंगे होटल जैसी चटपटी चटनी। ये चटनी हम पकोड़े, कटलेट, समोसे या जिसके साथ आप खाना चाहें खा सकते हैं। बहुत ही टेस्टी लगती है ये खाने में। तो सबसे पहले हम लहसुन लेंगे, पुदीना लेंगे, धनिया लेंगे, हरी मिर्च लेंगे, नमक डाल देंगे स्वाद अनुसार और ग्राइंड कर देंगे। ग्राइंड करने के बाद नींबू निचोड़ देंगे और नींबू निचोड़ने के बाद दोबारा से एक बार ग्राइंड कर देंगे। तो दोस्तों रेडी है 5 मिनट में आपकी ग्रीन चटनी। एंजॉय इट। थैंक यू फॉर वॉचिंग।